हेलो हेलो। देखिए यहाँ पे आप ग्राइंडिंग कर रहे हैं, स्पार्क निकल रहा है, बगल में जूट का बोरी पड़ा है पूरा, है ना। तो या तो ब्लैंकेटिंग कर लीजिए, उसके बाद करिए, नहीं तो सरिया को उधर शिफ्ट करके करिए, नहीं तो उसको कवर करिए, है ना। उस दिन ट्रेनिंग में क्या बताया गया था कि जलने वाला सामान हमको हॉट वर्क के पास नहीं रखना है। वही देखिए कितना सारा पड़ा हुआ है आपका जूट का बोरी। आग लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा सर। हाँ, तो उसको थोड़ा सही करिए, ठीक है।